आप कारोबार करना चाहते हैं मगर पैसे नहीं, पैसे हैं मगर आइडिया नहीं है, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम छोटे बड़े कारोबारी आइडिया दोस्तों के साथ शेयर करते रहते हैं। दोस्तों 90% लोग जब कारोबार कोई करना चाहते हैं तो वो सोचते हैं कि पोल्ट्री फार्म का कारोबार ही कर लें। तो आइए आज हम बात करते हैं पोल्ट्री फार्म बिज़नेस पर। तो दोस्तों पोल्ट्री फार्म का बिज़नेस करने के लिए हमारे पास कितना पैसा होना चाहिए, इसकी तो कोई हद नहीं है। हाँ, कम अज़ कम कितना होना चाहिए ये हम ज़रूर कह सकते हैं कि कम अज़ कम इतना पैसा हो तो आप काम स्टार्ट कर सकते हैं। जी, मेरा मशवरा ये है, आपके पास कम अज़ कम 10 से 15 लाख रुपए है तो आप पोल्ट्री फार्म का बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। वो भी इस सूरत में कि आप कंट्रोल शेड रेंट पर लेंगे। दोस्तों पोल्ट्री फार्म बिज़नेस को सरकारी और इंटरनेशनल सतह पर बड़ी अहमियत हासिल है, क्योंकि दुनिया की बढ़ती हुई आबादी की खुराक को पूरा करने के लिए पोल्ट्री फार्म बहुत ही अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इसलिए आपको बिजली का कनेक्शन वगैरह भी जल्दी मिल जाता है। दोस्तों चिकन की ज़रूरियात को पूरा करने के साथ अंडों की ज़रूरियात भी हम इन्हीं पोल्ट्री फार्मर्स से ही पूरी करते हैं। और कहा जाता है कि अंडा एक मुकम्मल ग़िज़ा है जो रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ है, जो ना कि हम सिर्फ अपनी ज़रूरियात पूरी करते हैं बल्कि बैरून ममालिक को एक्सपोर्ट भी करते हैं। दोस्तों अब ये बात आप पर है कि आप अंडों की पैदावार के लिए फ़ार्म बनाना चाहते हैं या चिकन की पैदावार के लिए। तो दोस्तों अगर आप अंडों की पैदावार के लिए पोल्ट्री फार्म बनाना चाहते हैं तो फिर आप इसमें लेयर मुर्गी के चूज़े डालेंगे। अगर आप चिकन की पैदावार हासिल करना चाहते हैं तो फिर आप ब्रायलर के जो गोश्त वाली नस्ल है उसके चिक्स डालेंगे। तो दोस्तों इन दोनों की ही बहुत सारी अक़साम हैं। दोस्तों कुछ ऐसी अक़साम भी होती हैं जो बीमारियों के ख़िलाफ़ बेहतर क़ुव्वत मदाफ़त रखती हैं, और कुछ ऐसी अक़साम होती हैं जिनकी बीमारियों के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मदाफ़त बिल्कुल कमज़ोर होती है। तो हम अपने तजर्बाकार दोस्तों से मिलेंगे, आपको ख़ुराक के बारे में भी बताएंगे कि ख़ुराक चिक्स को कैसे डालनी चाहिए, कितने दिन के चिक्स को कितनी ख़ुराक डालनी चाहिए, और ख़ुराक के इनके क्या क्या मरहले हैं, पानी कैसा देना चाहिए इनको और किस तरह देना चाहिए, ख़ुराक मिलती कहाँ से है, ख़ुराक का क्या रेट होता है, और इसके अलावा चिक्स हमने कहाँ से लेने हैं और चिक्स हमें कितने कितने का मिलता है या इसका क्या हिसाब किताब होता है, इनकी मेडिसिन्स कहाँ से मिलती हैं, इनको मेडिसिन्स देनी कैसे हैं या मेडिसिन की इनको किस वक्त ज़रूरत पड़ती है, इनकी बीमारियाँ क्या क्या हैं और उनके इलाज कैसे किए जाते हैं, इस कारोबार में कितनी प्रॉफिट हो सकती है और इस कारोबार में नुकसान कितना हो सकता है, ज़्यादा मुनाफा कैसे हासिल किया जा सकता है और नुकसान से कैसे बचा जा सकता है। चिक्स को जो पहले हफ्ते खुराक दी जाती है वो दूसरे हफ्ते नहीं दी जाती, और जो दूसरे हफ्ते दी जाती है वो तीसरे हफ्ते नहीं दी जाती। इस तरह हर हफ्ते बाद चिक्स की खुराक चेंज करते रहते हैं। और इन खुराक के कौन कौन से नंबर होते हैं ये प्रैक्टिकली जो काम कर रहे हैं ये उनसे पता चलेगा। हम हर फार्म पे जाके इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगा कि आप दोस्तों को अच्छी से अच्छी और बेहतर से बेहतर तजर्बाकार लोगों की इंफॉर्मेशन दूँ इस कारोबार के बारे में। तो दोस्तों इसी तरह अंडों वाली जो मुर्गियां हैं जिन्हें हम लेयर कहते हैं उनकी खुराक और होती है, और ये जो ब्रायलर हैं गोश्त वाली मुर्गियां इनकी खुराक और होती है। दोस्तों वैसे भी गोश्त वाली मुर्गियां हैं इनका पीरियड बहुत मुख्तसर सा होता है,
ان کا 40 دن کا پیریڈ ہوتا ہے، یعنی آج آپ نے چکس ڈالے ہیں اور آج سے 40 دن بعد آپ نے اٹھا لینے ہیں، یہ اتنا چھوٹا پیریڈ ہوتا ہے۔ لیکن لیئر مرغی کا پیریڈ بہت لمبا ہوتا ہے، مرغی 6 ماہ تک تو انڈے ہی نہیں دیتی، 6 ماہ کے بعد وہ انڈے دینا سٹارٹ کرتی ہے۔ اس مرغی کو پہلے ماہ اور خوراک دی جاتی ہے، دوسرے ماہ اور دی جاتی ہے، جب مرغی انڈے دینا شروع کر دیتی ہے تو پھر اس کی خوراک اور ہوتی ہے۔ بعض دفعہ ایسا مرحلہ آتا ہے کہ مرغیاں انڈے نہیں دے رہی ہوتی یا مرغیاں انڈے بہت کم دے رہی ہوتی ہیں، تو بھی خوراک چینج کرنی پڑ سکتی ہے یا کوئی میڈیسن بھی لگانا پڑ سکتی ہے ان کو۔ دوستو، اس بزنس کے لیے لیبر، ڈاکٹر اور الیکٹریشین ہر وقت آپ کے پاس ہونا چاہیے، تاکہ کوئی ایمرجنسی مسئلہ ہو تو اسے فوراً کنٹرول کیا جا سکے اور ہر کام پورے وقت پر کیا جا سکے۔ ہماری اگلی ویڈیو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔